मेरे हाथ में जो पौधा है इसका नाम बासक है। कोई इसे मालाबार नट भी कहते हैं और हिंदी में इसे बासा कहा जाता है। खांसी की जो दवा है उसका मुख्य उपादान यही पौधा है। ठीक है, तो आप अगर घर में ये रखते हो तो आपका जो खांसी की बीमारी है वो एकदम पूरा ठीक हो सकता है। पर कोई भी चीज़ इसके साथ इस्तेमाल करने के पहले इसको आप डॉक्टर से, आयुर्वेदिक और होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट कर लो। इस प्लांट को आप हम लोगों का जो वेबसाइट है agroplaza.in वहाँ पे मिलेगा, और कोई भी मसाला प्लांट हो वो भी हम लोगों का जो वेबसाइट है वहाँ पे मिलेगा। थैंक यू।